वेलकम बैक टू चैनल गाइस, आई होप यू आर डूइंग एब्सोल्युटली फाइन। मैं मनीष अपने चैनल ट्रैवल टेक में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों बैकग्राउंड में अगर कोई आवाज़ आपको आ रही है तो प्लीज़ उसको इग्नोर कीजिएगा, क्योंकि साथ वाले घर में ना कंस्ट्रक्शन चल रही है और थोड़ा सा शोर आ सकता है आपको। तो दोस्तों इस वीडियो में आज बात करने वाले हैं ऐसे ईयरफोन्स के बारे में जो बहुत ही कमाल धमाल के हैं और आपको मिल जाएंगे बहुत ही बजट में। दोस्तों हम ईयरफोन खरीदने से पहले क्या देखते हैं, उसकी साउंड क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। मतलब जब म्यूजिक सुने तो वो एकदम क्रिस्टल क्लियर आना चाहिए। जब हम किसी को कॉल करते हैं तो उसको हमारी आवाज़ बहुत अच्छे से सुनाई दे और उसकी आवाज़ हमको बहुत अच्छे से सुनाई दे। दोस्तों तो टेक्निकली इसमें बास और इसका जो साउंड है वो ओवरऑल बहुत अच्छा होना चाहिए और वो बजट में भी होना चाहिए। तो दोस्तों लेके आ गए हूँ ऐसे ही 5 बजट ईयरफोन्स जो आपको मिलने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ 500 रुपए की रेंज में। जी हाँ दोस्तों, तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो जल्दी से लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए मेरा चैनल और दबा दीजिए बेल आइकन मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए बात करते हैं उन 5 ईयरफोन्स के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे हमारे पास पहले नंबर पे निकल के आया है Realme Buds 2। दोस्तों बहुत ही कमाल के ईयरफोन्स हैं, बहुत ही अच्छा साउंड देते हैं। सराउंडिंग साउंड इफेक्ट आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा और अगर आप बास लवर है तो इसमें बहुत ही कमाल का बास आपको देखने के लिए मिल सकता है। दोस्तों इस प्राइस रेंज में Realme Buds 2 बहुत ही अच्छी चॉइस है। दोस्तों अगर इसके कलर्स की बात की जाए या इसके डिजाइन की बात की जाए तो बहुत अच्छी लुक के साथ आता है, एक प्रीमियम लुक देता है दोस्तों देखने में। दोस्तों अगर बात की जाए दोस्तों जो इसमें वायर यूज होती है दोस्तों वो ऐसी वायर है, मतलब आपने देखा होगा आप अपना हेडफोन अगर कभी फेंक देते हैं तो वो टेंगल हो जाता है, वो उलझ जाता है दोस्तों। लेकिन इसकी वायर ऐसी है, मतलब आप उसको कभी भी कैसे भी करके रख दीजिए वो उलझने वाली नहीं है। इनमें आपको मैग्नेटिक ईयर टिप देखने के लिए मिलेगी, मतलब वो एक साथ जैसे गले में यहाँ पे जाके अटैच हो गए तो वो उसको भी डर नहीं रहने वाला, मतलब वो कहीं निकल जाए या गिर जाए। दोस्तों ये गेमिंग ईयरफोन्स है, मतलब आप अगर अपने मोबाइल में गेम खेलते हैं तो ये आपको ऐसा फील कराएगा कि मतलब आप गेम के अंदर हैं और आप एक्चुअली में वहाँ पे मौजूद है। मतलब 3D इफेक्ट ये देगा, क्योंकि इसका जो साउंड है सराउंडिंग साउंड इफेक्ट देता है दोस्तों। तो आपको फील होगा कि मतलब अगर राइट से गोली चल रही है राइट से आ रही है, लेफ्ट चल रही है लेफ्ट से, इस तरह का मतलब साउंड इफेक्ट ये आपको देने वाला है दोस्तों। और इसकी प्राइस जो निकल के आया है वो है 599 रुपीज। दोस्तों बढ़ते हैं अपने दूसरे प्रोडक्ट की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पे अगले नंबर पे हमारे पास निकल के आया है JBL के इन्फिनिटी जिप 100। बहुत ही कमाल के दोस्तों ईयरफोन्स हैं, बहुत ही प्यारा साउंड आपको इसमें देखने के लिए मिलने वाला है दोस्तों अगर आपको कुछ ऐसा साउंड चाहिए जो मतलब बैलेंस हो, मतलब ऐसा ना हो कि बस बास ओरिएंटेड हो और एक अच्छा मतलब कोई भी आर्टिफिशियल इफेक्ट ना हो, एक बैलेंस हो और अच्छे से मतलब ईयर्स के लिए भी बहुत अच्छा हो, तो ये ईयरफोन्स आपके लिए बहुत ही अच्छे होने वाले हैं दोस्तों। अब बात करते हैं इनकी क्वालिटी की। दोस्तों इसके डिजाइन और अगर लुक की बात की जाए तो ये बहुत ही प्यारे डिजाइन के साथ आता है, एक स्पोर्टी लुक भी आपको देने वाला है दोस्तों। अगर बिल्ड क्वालिटी की बात की जाए तो जो रिव्यूज निकल के आए हैं वो इस तरह के आए, मतलब इसकी बिल्ड क्वालिटी इतनी जबरदस्त नहीं है लेकिन इसका साउंड बहुत ही बैलेंस है। मतलब अगर बास की बात करें वो भी बैलेंस है या अदर साउंड इफेक्ट्स की बात करें बहुत ही बैलेंस और एक अच्छा साउंड और एक क्लीन साउंड आपको सुनने के लिए मिलने वाला है। दोस्तों ये आते हैं 3 कलर में, ब्लैक ब्लू और रेड। दोस्तों 1.2 मीटर की आपको इसमें केबल मिलने वाली है, साथ ही साथ 9 mm के ड्राइवर्स भी आपको देखने के लिए मिले हैं दोस्तों। ये भी आता है 1 साल की वारंटी के साथ और इसका प्राइस दोस्तों बहुत ही अच्छा है 499 रुपीज। दोस्तों अब बढ़ते हैं अपने तीसरे प्रोडक्ट की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पे मेरी लिस्ट में तीसरे नंबर पे है बोट के बास हेड्स 182। बहुत ही कमाल के ईयरफोन्स है दोस्तों, देखने में भी बहुत ही प्रीमियम लुक दोस्तों ये देते हैं। और दोस्तों ये ईयरफोन बास ओरिएंटेड है, मतलब हमारा जो इंडियन क्राउड है ना उसको बास वाले ईयरफोन्स ज़्यादा पसंद आते हैं। तो इस हिसाब से इस ईयरफोन को बनाया गया है कि मतलब आपको बास और वो जो धमक होती है उस तरह की धमक जो है इस पूरे ईयरफोन में देखने के लिए मिल जाएगी दोस्तों। अगर इसके डिज़ाइन और क्वालिटी की बात की जाए दोस्तों तो इसका डिज़ाइन बहुत ही प्रीमियम आता है दोस्तों। तो दोस्तों इसकी बिल्ड क्वालिटी के भी रिव्यूज बहुत ही अच्छे निकल के आए हैं, बहुत ही अच्छी बिल्ड क्वालिटी इसकी बताई जा रही है। मतलब आपको ना इसके डिज़ाइन में कभी प्रॉब्लम आने वाली है ना इसकी लुक में, क्योंकि इसको अगर आप यूज़ करते हैं तो एक प्रीमियम फील आपको आने वाला है दोस्तों। और इसके ऊपर से दोस्तों इसमें ड्राइवर्स 10 mm के यूज़ किए गए हैं जो बहुत अच्छी क्वालिटी देते हैं और बास ओरिएंटेड ये है ही। और मैं तो ऐसे बोलूंगा दोस्तों बेस्ट ऑफ द बास लवर्स ये है दोस्तों। अगर इसके ड्राइवर्स और स्पेसिफिकेशन पे थोड़ी नजर डाली जाए दोस्तों ये 3 कलर में आपको देखने के लिए मिलने वाला है, ब्लैक ब्लू और रेड। तीनों बहुत ही प्रीमियम लुक आपको देते हैं दोस्तों। 1.2 मीटर की इसकी केबल मिलने वाली है दोस्तों आपको, 10 mm के दोस्तों इसमें आपको ड्राइवर्स देखने के लिए मिलने वाले हैं, साथ ही साथ 1 साल की वारंटी के साथ ये प्रोडक्ट आता है दोस्तों। और इसका प्राइस दोस्तों बहुत ही अच्छा है दोस्तों 499 रुपीज। दोस्तों ऐसे अच्छे प्राइस और ऐसे अच्छे प्रोडक्ट के लिए एक लाइक और शेयर तो बनता है दोस्तों। जल्दी से लाइक और शेयर कर दीजिए इस वीडियो को और फैला दीजिए इस वीडियो को। बढ़ते हैं अपने चौथे प्रोडक्ट की तरफ।
तो दोस्तों यहाँ पे चौथे नंबर पे हमारे पास निकल के आया है Xiaomi का हाई रेजोल्यूशन ऑडियो ईयरफोन्स। बहुत ही कमाल के ईयरफोन्स, ऐसा कहा जा रहा है मतलब ये MI बेसिक 2018 का एक अपग्रेडेड वर्जन है। दोस्तों अगर बात की जाए इसकी लुक और डिजाइन की, लुक और डिजाइन दोस्तों मुझे इतना प्रीमियम नहीं लगा, बट इतना बुरा नहीं है। बहुत मतलब एक सिंपल और सोबर आप इसका डिजाइन बोल सकते हैं, लेकिन इसकी साउंड क्वालिटी बहुत ही कमाल की है दोस्तों ये बहुत ही कंफर्टेबल है और बहुत लाइट वेटेड है। दोस्तों अगर साउंड क्वालिटी की बात की जाए तो बास जो है इतना हाई इसमें नहीं देखने के लिए मिलने वाला, बट इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो बहुत ही क्लियर आने वाली है। मतलब अगर आप ऑडियो कॉल किसी को करते हैं या फिर आप म्यूजिक सुनते हो, उसमें बहुत ही क्लियर जो है आपको साउंड सुनाई देने वाली है दोस्तों। और दोस्तों ये दो कलर्स में आपको देखने के लिए मिलने वाला है, ब्लैक एंड रेड। 1 ईयर की वारंटी इसमें मिलने वाली है। 1.2 मीटर लॉन्ग इसकी केबल दोस्तों आपको देखने के लिए मिल जाएगी। दोस्तों इसका प्राइस जो निकल के आया वो है 399 रुपीज। दोस्तों बढ़ते हैं अपने आखिरी और पांचवें प्रोडक्ट की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पे पांचवें नंबर पे मेरे पास निकल के आया है बोट बास हेड्स 103। दोस्तों बहुत ही कमाल की और बहुत ही स्टाइलिश दोस्तों ये ईयरफोन्स होने वाले हैं। अगर इसकी लुक की बात करूँ, बहुत ही प्रीमियम लुक ये आपको देंगे। एक बैलेंस बास साउंड के साथ दोस्तों ये ईयरफोन्स आपको देखने के लिए मिलने वाले हैं। साथ ही साथ दोस्तों एक प्रीमियम लुक देंगे, मतलब जिस प्राइस रेंज में आते हैं उससे मतलब अगर देखने में ये उससे हायर क्वालिटी के लगने वाले हैं दोस्तों। एक बैलेंस बास साउंड के साथ दोस्तों ये ईयरफोन्स आपको देखने के लिए मिलने वाले हैं। साथ ही साथ दोस्तों एक प्रीमियम लुक देंगे, मतलब जिस प्राइस रेंज में आते हैं उस प्राइस रेंज में इतनी अच्छी क्वालिटी और इतना अच्छा मतलब लुक देखने के लिए मिल रहा है दोस्तों। और साथ ही साथ इसमें 1 साल की वारंटी आपको मिलने वाली है दोस्तों। इसका प्राइस जो निकल गया है वो है 399 रुपीज दोस्तों इतने अच्छे प्रोडक्ट्स और इतने अच्छे प्राइस में सबका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर आपको ज्यादा डिटेल चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में चाहिए और लिंक पे क्लिक करके और डिटेल्स देख लीजिए, और रिव्यूज भी आप वहां पे जाके पढ़ सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आप देखना चाहते हैं इस तरह की कमाल धमाल की वीडियोस तो जल्दी से लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए मेरी वीडियोस, और दबा दीजिए बेल आइकन मेरी वीडियो से पहले देखने के लिए। तो मिलते हैं किसी और दिन किसी और वीडियो में। टिल देन टेक केयर, गॉड ब्लेस यू, बाय बाय।